हेलो गाइस, माय न्यू व्लॉग, प्लीज टू चैनल माय शक्करपारा जी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मॉर्निंग जी एंड वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। हाय हाय, इतना सुकून। ये निकलने लगे हैं दुकान की तरफ, ठीक है जी। जब तक हम निकले एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का लाइक और शेयर ठोक दीजिए को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। 10 से 12 मिनट में अपनी दुकान पे हम पहुंच जाएंगे। फिर जो भी मसरूफियात होगी साथ में आपको लेके चलते रहेंगे। A few moments later. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे। ये है जी गाड़ी एलेंथरा 2014-15 मॉडल गाड़ी है जी, ठीक है। मसला आपको इसका बताता हूँ मैं। ये गाड़ी है, हुंडई गाड़ी है, देखो हुंडई एलेंथरा, ओके। इस गाड़ी का फॉल्ट है जी डायनेमो, जो चार्जिंग डायनेमो होता है ना, इधर खोल दिया अभी, ठीक है। बेल्ट वेल्ट उतार दिया, ये सारा खोल दिया, ठीक हो गया। टर्मिनल वगैरह उतारा है, आवाज़ आती थी इसकी भी, डायनेमो की, ठीक है। और वो हमने जो है ना, उसके अंदर होते हैं बैरंग करेंगे रिप्लेस इंशाल्लाह ताला। इधर डायनेमो होता है, फिर फाइनल हो जाएगा। वो अंदर लेके गए हैं, अभी डायनेमो अंदर खोलते फिर आपको दिखाते हैं। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। ये राजी डायनेमो, मुझे ये हमने खोल दिया अभी, ठीक है। डायनेमो सारे ये खोलते हैं मकरा, फिर आगे चलते हैं। एक बैरंग ये रहा और एक इसके अंदर होगा। One eternity later. लो जी, ये बैरंग निकाल दिया हमने पुराना, ये लगाएंगे अभी न्यू बैरंग इसमें, ठीक है। एक ये लगेगा, दूसरा बाद में। ये राजी कम्यूटेटर आर्मी चेसी से बोलते हैं। ये हमने बैरंग डाल दिया नया अभी इसमें, ठीक है जी। ये वाला नया बैरंग डाल दिया और एक रह गया ये वाला जी। दोनों बैरंग हमने डाल दिए अभी अल्हम्दुलिल्लाह। तो गजब आदमी है यार, कौन कहा। एक हो गया ये, ठीक है, और दूसरा हो गया इसके अंदर जो आपको दिखा दिया पहले, ठीक है। ये मैंने फिट कर दिया फाइनली, ठीक है जी। अभी ये कड़ा फिट करते हैं, फिर ये सामान वगैरह लगाते हैं। कार्बन इसके बेहतरीन है। एक बैरंग ये है, ये नीचे होता है, ये ऊपर होता है। जो ये वाला जो बैरंग है ना, ये है, ठीक है जी। दोनों हमने चेंज कर दिए बैरंग। तो अभी ये मुकम्मल फिटिंग करते हैं, फिर इंशाल्लाह ताला के चलते हैं। क्या और ये तकरीबन इंशाल्लाह ताला फाइनल फिटिंग हो गई है। बस अभी ये लगाते हैं कार्बन वगैरह, ठीक है। ये फिट करते हैं इसमें, तो फिर फाइनल फिट करके गाड़ी में फिट करके फिर इंशाल्लाह ताला देखते हैं। ये फाइनल हो गया इंशाल्लाह ताला। अभी फिट करते हैं, फिर चेक करते हैं आवाज़ गई है कि नहीं गई। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली ये फिट हो गया, ठीक है। डायनेमो हमारा, बिस्मिल्लाह करके गाड़ी पे लगाते हैं। सलाम अभी मजा आएगा ना भिड़ो। देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अली मदद। ठीक है जी, गाड़ी होगी स्टार्ट, बैटरी की लाइट भी बंद हो गई है, की आवाज़ है, देखो।